नमस्कार दोस्तों, रेलवे भर्ती बोर्ड बिलासपुर की तरफ से एक नया आरटीआई का रिप्लाई आया है। इस रिप्लाई में इन्होंने बताया है कि एनटीपीसी के अंतर्गत टाइपिंग टेस्ट में कितने स्टूडेंट पास हुए हैं। देखिए, बात करें इसका रिप्लाई तो 20/12/2022 को रिप्लाई आया है और ये अप्लाई कब किया गया था, तो आपका आरटीआई आवेदन पंजीकरण संख्या दिनांक 5/12/2022 को अप्लाई किया गया था। तो किसी स्टूडेंट ने ये रिप्लाई मंगवाया है 5/12/2022 को। अब बात करते हैं, देखिए तो कितने स्टूडेंट इसमें पास हुए हैं। तो यहाँ से कुल उम्मीदवारों की संख्या की बात करें तो है 2313 उम्मीदवार कुल उम्मीदवार है। इनमें से 594 उम्मीदवार अनुपस्थित रहे। बाकी कुल 33 उम्मीदवार है जो पीडब्ल्यूबीडी उम्मीदवारों को छूट मिली थी। अब कुल उम्मीदवार जो पास हुए हैं टाइपिंग टेस्ट में वो हुए 643। ये उम्मीदवार योग्य माने गए, पास हुए हैं टाइपिंग में। और कुल 1043 उम्मीदवार है जो अयोग्य साबित हुए हैं, जो फेल हो चुके हैं टाइपिंग टेस्ट के अंतर्गत। तो ये थी बिलासपुर बोर्ड के द्वारा दी गई एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड आरटीआई का रिप्लाई। दोस्तों, सूचना कैसी लगी है आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ।